दोस्त, जैसे एक घर को चलाने के लिए अच्छा एक बीवी का ज़रूरत है घर को संभालने की। ये इसका टाइमिंग है, ये यहाँ से ये ऐसे लगेगा और एक यहाँ में डॉट दिखाई दे रहा होगा आपको, ये और ये दोनों मार्का पे मिलता है और इस साइड देता है। और ये जो कट लगा है और यहाँ में थोड़ा सा दिखा, ये देखिए एक यहाँ में कट है, यहाँ में दोनों को मैच करके उसके बाद ये दोनों को मैच करके तब करना, नहीं तो सब किया धरा पर पानी फिर जाएगा।